हुआ है, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? जो ये लोग मर गए हैं 100 लोग, ये माननीय मुख्यमंत्री जी से पूछा जाए कि शराबबंदी कहते हैं, कानून तरह तरह के लाते हैं बिहार में, आज शराबबंदी होता ही नहीं है। कानून कुछ करती नहीं है, कानून मनमौजी करती है। शराब वहाँ बन रहा है हरनौत में, उनका गृह क्षेत्र में अपना। और शराब सबसे ज़्यादा गृह क्षेत्र नालंदा जिला से शराब बन करके नकली जहरीली शराब सप्लाई होती है। बिहार झारखंड तक सप्लाई होकर के जाती है। लोग वहाँ भी देखते हैं तो लोग कहते हैं लाइन होटल में कि बिहार से तो दारू आता है। तो आखिर बिहार में कैसा कानून है, कैसा प्रावधान है, कैसा संविधान है जिसमें शराबबंदी कानून पूरा के पूरा फेलुअर है। लोग शराब, जहरीली शराब पीते हैं, लोग घर में निकाल के लाते हैं, तालाब से निकालते हैं, नदी से पकड़ाता है, नाला से पकड़ाता है, नहर से पकड़ाता है। और सरकार कहती है कि मर गए तो मैं क्या करूं। ये तो उनकी अच्छी बात बोल है कि जनता लोग सुन रहे हैं कि मर गए तो क्या होगा। लेकिन नीतीश बाबू मुख्यमंत्री जी से पूछा जाए कि रोने के लिए उनके पास क्या है, और दर्द पूछा जाए उस माँ से जिसका बेटा चला गया, जिसका पति चला गया, जिसका भाई चला गया, जिसका सुहाग चला गया। माननीय मुख्यमंत्री जी को क्या है खोने के लिए उनका अपना, वो कहाँ से दर्द जानेंगे। न दर्द जा कर के पूछते हैं किन्हीं से कि भाई आपका पति मर गया जहरीली शराब पीने से। शराब तो इस पर कोई ऐसा प्रावधान कीजिए कि शराब बिहार में बंदी पूरे का पूरा ये फेलुअर होता है ना, तो इस पर कोई कानून बनाइए जिस पे शराब बंदी पर कंट्रोल हो और बंदी हो। अब बंदी लोग माने इसको कि हाँ शराब बंद है। नहीं तो शराब तो धड़ल्ले से होम डिलीवरी के माध्यम से पटना में चाहे जिस चौराहे पर जाइए उस जगह बड़े बड़े होटल में, बड़े बड़े लाइन होटल में, बड़े बड़े ढाबा में सप्लाई है शराब की। तो मतलब ये देखा जाए तो ये शराब अभी अच्छे से